दादी समंदर में नहा रही होती है कि अचानक उसे एक छोटा क्यूट एलिगेटर मिलता है। दादी उसे उठा लेती है और अपने घर ले जाती है। फिर दादी छोटे एलिगेटर को स्विमिंग पूल में छोड़ देती है। फिर दादी स्विमिंग पूल में बहुत सारे अंडे डाल देती है। फिर अचानक वो बहुत बड़ा हो जाता है और डांस करने लगता है कि ये देखकर सिटी के सभी लोग जमा हो जाते हैं कि अचानक वाइल्ड लाइफ वाले आ जाते हैं और एलिगेटर को पकड़ लेते हैं। फिर एलिगेटर को गांव में बेचने ले जा रहे होते हैं कि अचानक उसी सिटी में बहुत ज्यादा तूफान आ जाता है और लोग डरने लगते हैं कि ये देखकर एलिगेटर बलून से छलांग लगा देता है और जल्दी से सभी लोगों को अपनी पीठ पर बिठाकर एक सुरक्षित जगह पर ले जाता है और सभी की जान बच जाती है। लेकिन ये दादी फ्लड में अकेली रह जाती है। दादी को कौन बचाना चाहेगा? कमेंट।